एक तो यार पता है आधा पढ़ने का मन क्यों नहीं करता? क्योंकि यहाँ तुम देख रहे हो, यहाँ अब पेड़ की वजह तुम्हें दिखा नहीं, बट उस गली में, इस गली में कहीं पे एक अंकल रहते हैं और वो इतना जोर लगा के चीखते हैं। सुबह भी उनकी चीख सुनाई देती है और शाम में भी चीख सुनाई देती है। उन्हें पता है बच्चों का पेपर चल रहा है, पर वो इतना दाढ़ लगा के चीखते हैं कि भाई साहब देखने वाली की रूह कांप जाएगी, पूरी धरती ब्रह्मांड सब मिल जाएगा। ऐसे इन्वायरमेंट बंदा पढ़ पाएगा? आधा टाइम हंसी आती है इनकी चीख सुन के, तो मेरी माँ मेरे को चार पाँच सुना देती है कि हंसता रहता है, पढ़ता है नहीं है वो, फलाना ढिमका। क्या ही करें।